ये सारियां कपी छोड़ियां ने कपी छुड़ियां ने कोई आग माल्टा लगी चौक सी में ने पहुंचे हैं इत्थे जी। भी आग लगी सी ने आग लाई ने बल्कि अच्छा, हम लोग ये सारी फायरलैंड ट्रैक से पहुंच आए हैं माल्टा चौक। यहाँ से एक पाथ जो है वो सीधा पीर सावे की तरफ जा रहा है और सामने आपको मस्जिद नजर आ रही है बहुत बड़ी जो बन रही है। और ये लेफ्ट वाली जो पब्लिक जा रही है ये आपको मोनाल की तरफ ले जाती है और सेंटर में आपके फायर लाइन कंटिन्यू है जो कि ऊपर बिग रॉक नज़र आ रहा है। ओके, रीच माल्टा, माल्टा चौक।